Hello and welcome back to this channel. Dear students, this topic is statistical averages. It is the topic from the subject signals and systems. From the exam point of view, numericals are expected on this part. Before solving the numericals, let us discuss the meaning and definitions of each term related to statistical averages. First term, mean value. इसको एवरेज वैल्यू भी बोलते हैं. वन मोर नेम इज देयर, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एक्सपेक्टेड वैल्यू. नोटेशन है स्मॉल एम एक्स एम एक्स एम एट द बेस एक्स और ई ऑफ एक्स. इट इज ऑल्सो रीड एज एक्सपेक्टेशन ऑफ रैंडम वेरिएबल एक्स. मैथमेटिकल इक्वेशन इज इंटीग्रेशन माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी एक्स एफ एक्स ऑफ एक्स डी एक्स. डू रिमेंबर दिस स्मॉल एफ रिप्रेजेंट्स पी डी एफ. So integration of x into pdf dx. Second moment, notation is e of x square. देखो mean value को notation है e of x. Second moment e of x square. Definition similar है, सिर्फ यहाँ पे x है, x के बदले में x square आएगा. x square fx of x dx. Next variance. Variance is also called second central moment. Second central moment. इसका फॉर्मूला है सिग्मा स्क्वायर. ये नोटेशन जो है दिस इज कॉल्ड सिग्मा. सो दिस इज सिग्मा स्क्वायर इज इक्वल्स टू ई ऑफ एक्स स्क्वायर, मतलब दिस वैल्यू सेकंड मोमेंट माइनस एम एक्स स्क्वायर. सो इट इज सेम एज सिग्मा स्क्वायर इज मीन स्क्वायर वैल्यू, बिकॉज ई ऑफ एक्स स्क्वायर इज ऑल्सो कॉल्ड मीन स्क्वायर्ड वैल्यू. मीन स्क्वायर्ड वैल्यू माइनस स्क्वायर ऑफ मीन. एंड लास्ट पैरामीटर इज स्टैंडर्ड डेविएशन. इट बेसिकली मेजर्स द विड्थ ऑफ पीडीएफ कर्व एंड इट इज स्क्वायर रूट ऑफ वेरियंस, दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ सिग्मा स्क्वायर. फॉर द क्विक अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस न्यूमरिकल्स आई हैव मेड अ लिस्ट ऑफ फॉर्मुली. सो लेट अस सॉल्व फ्यू न्यूमरिकल्स रिलेटेड टू दिस. नाउ कंसिडर द न्यूमरिकल. क्वेश्चन इज फाइंड द मीन वैल्यू variance and standard deviation of random variable RV, means random variable capital X, if it is uniformly distributed between the range 0 to 2. अब देखो, this is the list of formulae. कोई भी calculation करना है, तो we need to know the value of PDF, that is small fx of x. This value should be known in order to calculate any one of these parameters. This value is not given. तो एफ एक्स ऑफ एक्स पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा. कैसे कैलकुलेट करते हैं? देखो, एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट मेंशन किया है, इफ इट इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मतलब कॉन्स्टेंट वैल्यू है. वी नो द प्रॉपर्टी ऑफ पीडीएफ. अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टी ऑफ पीडीएफ, रिकॉल द प्रॉपर्टी ऑफ पीडीएफ, इट इज एरिया अंडर पीडीएफ कर्व इज वन. सो इंटीग्रेशन माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी स्मॉल एफ एक्स ऑफ एक्स डीएक्स इज इक्वल टू वन. This is the property of PDF, which we have covered in the last video. ये property use करके पहले fx of x calculate करना है. What I said, it is uniformly distributed. इसका मतलब value of PDF is constant. So I will say let fx of x is equals to k. Because it is uniformly distributed, that means it is constant. तो पहले मुझे fx of x calculate करना है. I am using this property. So put the values. In this case, see, in the formula, this is the formula of PDF which gives area under PDF curve and which is equals to 1. These are the generalized limits. Minus infinity to plus infinity are generalized limit. Is question mein limits kya diye hai? 0 to 2. So, is case mein limits aayenge 0 to 2. Fx of x, matlab humne value k consider kiya hai. Kyun k consider kiya hai? Because word is uniformly distributed. So, yahan k put karenge. dx is equals to 1. Let us simplify this equation. K bahar lete, integration of dx limits are 0 to 2 is equals to 1. Therefore k integration of dx matlab x limits are 0 to 2 is equals to k. Therefore k x ke badle mein upper limit put karenge, that is 2 minus 0 is equals to 1. Therefore 2k is equals to 1. Therefore k is equals to 1 by 2. इसका क्या मतलब है? पहले हमने fx of x k assume किया था. So now I got the value of k which is equals to 1 by 2. So we will say given fx, since it is not given indirectly, it was mentioned. So given ff, I will say it is equals to value of k, and value of k is 1 by 2. Now let us calculate all the values. अब calculation simple है. देखो, पहला part calculate करना है.
that is mean value mx, which is also given as e of x. We have the formula. फॉर्मूला में लिमिट्स है माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी, हमेशा जो अवेलेबल लिमिट्स है वो पुट करना है. सो अवेलेबल लिमिट्स आर 0 टू 2. फॉर्मूला देखो यहां है x fx ऑफ x dx, x विल कीप इट एज इट इज, fx ऑफ x मतलब 1/2 dx, 1/2 बाहर लेंगे, इंटीग्रेशन 0 टू 2 x dx. जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया है, ये सब ऐसे इंटीग्रेशन आप कैलसी पे सॉल्व कर सकते हैं. प्रेजेंटली ये इंटीग्रेशन सिंपल है, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन आएगा. मैन्युअली भी बहुत सिंपल टेक्निक से यूज कर सकते हो, एक्स स्क्वायर बाय 2 लिमिट से 0 टू 2. सो इफ यू सॉल्व दिस और इवन इफ यू सॉल्व इट ऑन द कैलकुलेटर, यू विल गेट वैल्यू ऑफ mx इज इक्वल्स टू 1. दिस इज वन आंसर, दैट इज वी हैव कैलकुलेटेड मीन वैल्यू. नेक्स्ट e ऑफ x स्क्वायर, that is mean square value. इसका formula देखो, x square fx of x dx. formula में सिर्फ change इतना है, यहाँ पे x square आएगा. so integration 0 to 2 x square into 1 by 2 dx. as usual 1 by 2 constant है, बाहर लेंगे, limit 0 to 2 x square dx. ये numericals बहुत simple है, सिर्फ आपको integration calculate करना है. ये भी calc पे कर सकते हो, otherwise you can solve it manually. x cube by 3 limits आएगे 0 to 2. if you solve this, answer of this integration will be 1.33. अब next sigma square मतलब variance calculate करना है. so variance is sigma square, this notation is sigma. sigma square is e of x square माइनस एम एक्स स्क्वायर. मतलब इस केस में ई ऑफ एक्स स्क्वायर, वैल्यू ऑफ ई ऑफ एक्स स्क्वायर इज 1.33 स्क्वायर माइनस 1. सो इफ यू सॉल्व दिस, वैल्यू ऑफ सिग्मा स्क्वायर विल बी ई एक्स स्क्वायर, सॉरी ई ऑफ एक्स स्क्वायर इज 1.33. यू डोंट हैव टू टेक स्क्वायर ऑफ दिस वैल्यू, नोटेशन इज ई ऑफ एक्स स्क्वायर. सो यू विल हैव टू टेक द वैल्यू एज इट इज, 1.33 माइनस 1, that is 0.33. and last step, standard deviation is very simple, square root of sigma square matlab square root of this answer. so it is square root of 0.33. so value of standard deviation is 0.5773. now let us solve some different types of numericals related to this. next numerical, pdf of random variable is given as fx of x is e raised to minus x for x greater than or equals to 0. ab dekho ये जो रेंज दिया है फॉर एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू 0, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इट मींस रेंज इज 0 टू इनफिनिटी. एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 मींस रेंज बिकम 0 टू इनफिनिटी. एंड वैल्यू ऑफ पीडीएफ, ये जो है fx ऑफ x स्मॉल f, मतलब ये पीडीएफ है, वैल्यू ऑफ पीडीएफ इज गिवन एज e रेज़ टू माइनस x. लास्ट न्यूमेरिकल में पीडीएफ नहीं दिया था, सो वी यूज्ड प्रॉपर्टी ऑफ पीडीएफ एंड फर्स्ट वी कैलकुलेटेड पीडीएफ. इसमें डायरेक्टली दिया है, फाइंड मीन वैल्यू, मीन स्क्वायर वैल्यू, वेरियंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, मतलब ये चार क्वांटिटीज कैलकुलेट करना है. अब फर्स्ट पार्ट, कैलकुलेशन ऑफ मीन वैल्यू. सो लाइक द प्रीवियस सम, मीन वैल्यू इज mx. आई एम डूइंग कैलकुलेशन ऑफ फर्स्ट पार्ट. देखो स्टैंडर्ड लिमिट्स है, जो फॉर्मूला में अवेलेबल लिमिट्स है वो है माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी. मैंने अभी अभी एक्सप्लेन किया, फॉर द गिवन सिग्नल, फॉर द गिवन पीडीएफ लिमिट्स आर 0 टू इंफिनिटी. तो इस केस में लिमिट्स आएंगे 0 टू इंफिनिटी x. देखो ये x एज इट इज रहेगा, fx ऑफ x मतलब गिवन वैल्यू, सो इट इज e रेज़ टू माइनस x dx. अब देखो ये इंटीग्रेशन, जैसे मैंने पहले भी बताया है, अगर लिमिट 0 टू इंफिनिटी है तो आप लोग कैलसी पे नहीं कर सकते, ये मैन्युअली करना पड़ेगा. यू कैन यूज इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, लेकिन वो लेंदी हो जाएगा. आई विल टेल यू वन सिंपल फॉर्मूला, ये सिंपल इंटीग्रेशन का फॉर्मूला यूज करोगे तो कोई भी ई रेस टू माइनस वाला इंटीग्रेशन, एक्स इंटू ई रेस टू माइनस वाला इंटीग्रेशन आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो. दिस फॉर्मूला इज इंटीग्रेशन 0 टू इंफिनिटी एक्स रेस टू एन ई रेस टू माइनस ए एक्स डी एक्स. इसका इंटीग्रेशन का आंसर आता है एन फैक्टोरियल अपॉन ए रेस टू एन माइनस वन. तो ये फॉर्मूला, कंपेयर दिस फॉर्मूला विद द गिवन इक्वेशन. सो हियर देखो, यहां पे x टर्म है और फॉर्मूला में है x रेस टू n, मतलब n इज इक्वल्स टू 1 हो जाएगा. गिवन इन द अवेलेबल इक्वेशन x रेस टू 1 है, मतलब सिर्फ x है, मतलब x रेस टू 1 है. सो वैल्यू ऑफ, यहां पे x रेस टू n है, मतलब वैल्यू ऑफ n इज 1. सो आई रिटन n इज इक्वल्स टू 1. फिर a का वैल्यू देखो, यहां पे e रेस टू माइनस x है और फॉर्मूला में e रेस टू माइनस ए एक्स, मतलब ए इज इक्वल टू 1
बहुत सिंपल है, हम लोग कोरिलेट कर रहे हैं, ई रेस टू माइनस एक्स यहाँ पे ई रेस टू माइनस ए एक्स है, मतलब ए का वैल्यू वन होना चाहिए। आंसर ऑफ दिस इंटीग्रेशन इज एन फैक्टोरियल, देखो आंसर क्या है, एन फैक्टोरियल अपॉन ए रेस टू एन प्लस वन। सो डायरेक्टली आई कैन राइट एम एक्स इज इक्वल टू एन फैक्टोरियल, एन का वैल्यू है वन, मतलब वन फैक्टोरियल अपॉन ए रेस टू एन प्लस वन, ए का वैल्यू भी वन है, वन रेस टू एन का वैल्यू है वन, वन प्लस वन, वन फैक्टोरियल का आंसर आता है वन अपॉन वन स्क्वायर, वन स्क्वायर इज वन, सो वैल्यू ऑफ एम एक्स इज इक्वल टू वन। सेम वे सेकेंड कैलकुलेशन करेंगे ई ऑफ एक्स स्क्वायर। देखो मैंने कैसे टेक्निक बताया है, यहां जो एम एक्स का फॉर्मूला है लिमिट्स एज इट इज रहेंगे जीरो टू इंफिनिटी, जहां एक्स होता है वहां सिर्फ एक्स स्क्वायर आएगा, बाकी सब एज इट इज। अब अगेन आई विल बी मेकिंग यूज ऑफ दिस फॉर्मूला, सो लाइक द प्रीवियस पार्ट कंपेयर कर लो विथ दिस इक्वेशन विथ द फॉर्मूला, एक्स रेस टू एन है यहां पे एक्स स्क्वायर है, देयरफॉर हियर एन इज इक्वल टू टू, ए इज इक्वल टू वन, यहां पे ई रेस टू एक्स है, ई रेस टू माइनस एक्स है, यहां पे ई रेस टू माइनस एक्स है, सो ए इज इक्वल टू वन। आंसर ये आता है इंटीग्रेशन का एन फैक्टोरियल अपॉन ए रेस टू एन प्लस वन, देयरफॉर आई कैन राइट ई ऑफ एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू एन फैक्टोरियल, एन का वैल्यू है टू, टू फैक्टोरियल अपॉन ए रेस टू एन प्लस वन, वैल्यू ऑफ ए इज वन, वन रेस टू एन का वैल्यू है टू, टू प्लस वन, मतलब टू फैक्टोरियल इज टू अपॉन वन क्यूब, दैट इज इक्वल टू टू, सो ई ऑफ एक्स स्क्वायर इज टू। नाउ रिमेनिंग कैलकुलेशन, ये सिंपल है थर्ड और फोर्थ कैलकुलेशन। थर्ड कैलकुलेशन इज सिग्मा स्क्वायर इज इक्वल टू, आई एम रेफरिंग दिस फॉर्मूला ई ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस एम एक्स स्क्वायर, सो फॉर्मूला इज ई ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस एम एक्स स्क्वायर, मतलब ये आंसर टू माइनस वन इज इक्वल टू वन, सो वैल्यू ऑफ सिग्मा स्क्वायर इज ई ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस एम एक्स स्क्वायर, दैट इज इक्वल टू वन। एंड लास्ट पार्ट we have to calculate fourth part, that is standard deviation. ये simple है, square root of sigma square, मतलब sigma is under root of 1, that is equals to 1. So these are the answers of given numerical. Next numerical, PDF of random variable is given as fx of x is 5x square between the range 0 to 1 and equals to 0 otherwise. Find e of x, then e of 3x minus 2, this is somewhat different type, and e of x square. Ab dekho, pahla part, like the previous case, e of x is same as mx. So, this is e of x is, we have the generalized limits, minus infinity to plus infinity. Is case mein limits aayenge 0 to 1. So, limits will be 0 to 1. X, look at the formula, x into fx of x. X into 5x square dx. So 5 can be taken out, integration 0 to 1 x cube dx. It is 5, ye calci pe solve kar lo, manually karna hai to x square by 4 limits 0 to 1. If you solve this, put upper limit then minor minus lower limit, answer will be 5 by 4. This is answer of first part. Ab second part, ye jyada important hai. E of 3x minus 2. What does this mean? अब देखो, जब हम लोग e of x calculate करते, e of x, तब यहाँ पे आता है x into ये जो है 5x square, x into PDF, ऐसा basically equation है. x into PDF, क्योंकि यहाँ पे e of x है, यहाँ पे है e of 3x minus 2. तो यहाँ पे in this case limits will be same 0 to 1, और x जहां पे आता था, मतलब e of x के calculation में हम लोग यहां पे x लिखते थे, likewise I have to calculate e of 3x minus 2, so I will be writing 3x minus 2 into remaining equation, means value of fx of x, that is as it is, so into 5x square dx as it is. अब ये integration solve करना है, so it can be written as integration 0 to 1 5 x square से multiply करेंगे तो 15 x cube minus 10 x square dx, ये integration solve कर लो, ये 15
एक्स क्यूब का इंटीग्रेशन आएगा एक्स रेस टू 4/4 लिमिट 0 to 1 -10 बाहर लेंगे, एक्स स्क्वायर का आएगा एक्स क्यूब 3 लिमिट 0 to 1. सो इफ यू सॉल्व दिस इंटीग्रेशन द आंसर विल बी 5/12. Now, last calculation, e of x square. It is like the normal formula that we have, this ready-made formula. So, in this case, limits are 0 to infinity, x square, fx of x means this equation, 5x square dx. So, it is same as 0 to 1, 5x raised to 4. You can well solve this integration. So, this can be written as 5x raised to 5 upon 5. Limit 0 to 155 gets cancelled. If you put the limits, answer is 1. So, dear students, we have solved a variety of numericals related to this mean value, then mean square value, standard deviation and variance. So, that's it for today's session. So, thank you. Thanks a lot for attending this session.